इसका तेल निकाल रहा है दोस्तों। उसके बाद इसकी मेंटेनेंस होगी। नीचे से बड्डी टूट गई है इसकी, सर्विस होगी इसकी दोबारा, वो वेल्डिंग हो गई, सर्विस करेंगे इसकी दोबारा। पड़ेगी इसमें। पंडित जी मिस्त्री कितने गए? अब इसका सारा तेल खाली कर रहा है ड्राम में। उसके बाद खोल लेंगे, खोल के इसको करेंगे सेट। देखिए यहाँ से बड्डी टूट गया इसकी, ये बड्डी सारी रिपेयर करनी है दोस्तों। टीम लगी हुई है तेल निकालने के लिए। कम लग रहा है। उसके बाद काम शुरू होगा इसका। अब देखिए दोस्तों, ट्रांसफार्मर के नट खोल दिए हैं सारे भाई लगे हुए हैं। ये हमारे ठेकेदार जी है, हमारे हेड। कितनी मिट्टी समाई लाइन की। और ये भाई गुड़ से ज्यादा मिट्टी है। और सब लग, ये हमारे मिस्त्री साहब। हाँ अब बस इसको खोल के इसकी मशीन निकाल लेंगे, तब दिखाएंगे आपको दोस्तों क्या होता है इसमें। इसकी जो भी सर्विस होगी आज। ये देखिए दोस्तों, ढक्कन उतार दिया है। अब इसके अंदर की मशीन खोल लेंगे। ये खोल लगे ना। हाँ ये खोल लो, ये वाले खोल लो, ऊपर के पन्ना लेकर। मिस्त्री जी हमें सिखा रहे हैं ट्रैक्टर खोल रहे हैं। ये भाई भी सीख भी रहे हैं, हेल्प कर रहा है। लेकिन है बड़े ठेकेदार, ये बहुत बड़े है लेकिन हेल्प कर रहे हैं। ये सारे भाई इन्हीं के बंदे हैं। सीखना काम सीखने में करने में कोई बुराई नहीं होती। जितना काम हो जाए अपनी नॉलेज में उतना ठीक है। सब कुछ सीखना चाहिए। हाँ, कौन सा काम किस टाइम करना पड़ जाए कोई पता नहीं चलता। इस पर दाब ना लगन दे, ठसक लग तो खून निकलेगा ना बस। थोड़ा पीछे बस बस, पकड़ पकड़ना मशीन है बस। पीछे बड्डी का नहीं लगन दियो। आगे चलना, आगे वो चलो चलो कर गई, उठा ले। आराम आराम से उठा ला, निकाल गई जब तो बस। ले लो साइड ही ले लो। ऊपर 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 रख, रोक कर रखो। ठीक ठीक है ना, काट लो पट्टी। देखो दोस्तों, मशीन निकाल दी है। रह गया इसमें थोड़ा तेल, अभी तेल निकाल लेंगे। कोई नहीं, रख लेते, अब बाद में काम आ जाएगा। सारी टीम लगी हुई है तेल निकालते हुए ड्राम में। और ये भाई अभी आया, ये दूसरे काम पर लगे हुए थे। ये भाई अभी हेल्प करने के लिए आए हैं। सबसे खलनायक तो नहीं हम। सबसे खलनायक बंदा है ये।
सारे में सब ढक्कन लगा लगा ढल खाना ट्राली ऊपर एक काम और करिए ऊपर एसटी भेड़ के नेदर लो उठाया था बस फसलों को दिखाया तो भाई इस्माइल सरकारी बेरा था घर का बेरा था। अरे यहाँ लग रहे थे भाई, घर तो जब जाते ना मिस्त्री, घर तो जब जानते वो देख ले छोटे ऊपर नीचे बराबर काट दिए दोनों साइड, ये ऊपर ज्यादा लिकट गया मेरे साथ, नीचे भी इतना काट रखा ना फिर बराबर काट रखा है तुमने। बराबर हो रहा है एक ही है हाँ? इतना है तो लकड़िया कर पुरमन बाहर चल तो ठीक, बड़ा बेसक हो जा छोटा नहीं रुक जा 1 मिनट, देख ले तो हो जाएगा थोड़ा सा नू कर देने से, ये थोड़ा टेढ़ा सा नू हो रहा, थोड़ा नहीं हो जा बैठ सीधा थोड़ा हो, ये पर ये तो ठादा राड़ का टुकड़ा थी पेड़ का, थोड़ी दी छोटे वाली थोड़ा इस साइड से बैठ जा बस। ये वो मंगाओगे गाटर कूटर, तीन सौ 365 एक ही है सही होगा मिस्त्री, 1 नंबर का बिल्कुल। पर बेशक राड रूड या पत्ती धड़ला कोई लोहा बतेरा मेरे तोरा छोटे छोटे 2 सरिये के टुकड़े दे दे सर अपने है के अपने दौरा ला देना 2 पत्ती जा, नुलवा दी ना सपोर्ट में पूछ ले मिस्त्री तो फिर मैं सपोर्ट सपोर्ट करूंगा। में के पर डब्बा दे दे भाई यार एक के साइड ला दिए सपोर्ट परली साइड लगा तू मेरी समझ का काम कर रहा, कहते मैंने देखा नहीं कोई ऐसा मिस्त्री तावड़ा सा काम करता जो सही। यार फिर फिट करना तेल डालना जो इसमें बहुत टाइम लगा, तो लगे ही रहे यार, मुझे कहाँ बैठा थक गया होता बहुत ज़्यादा ज़्यादा ही थक गया होता।
हाँ वो बिल्कुल अकेला बैठा। वो सब सही अलग है। medio pastel. फोन आ रहा भाई। हाँ हाँ हेलो। मैं कोई एक मड़ा सा भी सुराख रहेगा ना, वही तेल लीकेज हो जाएगा वहीं पे। दोस्तों कंप्लीट तैयार हो गया है। हम मशीन फिट कर ले इसकी। पीछे ले, पीछे पकड़ कर रखो ना। अरे मशीन पकड़ लो ना यार, लगन किधर है ड्रम में। बस वहाँ क्यों ले जा, अरे इतने पीछे क्यों ले जा, यही घूम जाता वो तो। मशीन पकड़ लो, मशीन मशीन ऊपर ठा पा ले, ऊपर ऊपर ठा ले। पकड़ कर आगनी पड़ेगी, इसमें कुंडा कौन है। आगे बढ़ा, आगे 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 घूम, आगे कर। आराम आराम दे, रुक रुक, आगे कर थोड़ी सी बस। आराम आराम था। हाँ वो बारी से कर लेंगे सीधी। ठीक है, बारिश में लग जाएगा। ऊपर ठा दे बूम। फिट कर दिया है दोस्तों अंदर। अब इससे कनेक्शन जोड़ेगा। सरकारियों का आप देख बराबर आएगा बराबर, देख ले दोनों साइड। उंगली तो देख बराबर, उस साइड भी देख उंगली, किसी चीज़ तो नाप ले। उस साइड हो नाप ले, जो कम हो तो उधर सरका था, और सरका थोड़ा सा और। वो तो बाद में हो जाएगा दोस्तों। अंदर कंप्लीट फिट हो गया है। अब इसमें तेल डालना रहेगा। सब काम अच्छे से कंप्लीट हो गया है, सारे कनेक्शन हो गए। अब इसमें तेल डाल के फिट कर देंगे इसका। अब तेल डालना रहेगा बस। पूरा रिपेयरिंग हो चुका है, पूरा फुल रिपेयरिंग हो चुका है। हाँ, सर्विस पूरी हो गई। बड़ा टाइम लग गया रिपेयर करते करते। फुल सर्विस हुई है इसकी। अब तेल डालना रहेगा। अब तेल डाल देंगे बस।
सही है सही है। अरे उरा मार दा कटाई बस। पूरा घुमा दे नहीं थोड़ा सा बस। आगे ले ला आगे बस बस थोड़ा सा आगे। पीछे पीछे करो ना थोड़ा पीछे पीछे कर बहुत दूर तक प्रेशर जाएगा। हाँ बस बस टेक लो डाउन कर लो बस डाउन डाउन कर। थोड़ा डाउन कर बस। ढक्कन ना घेर दे इसमें प्लास्टिक खोलना प्लास पकड़ा दे बस में क्योंकि ऐसे खुला तो ठीक है पकड़ कर आके ढक्कन लगाऊंगा मैं। रुक जाए यार ढक्कन ना गिरे यार मुसीबत हो जाएगी ढक्कन काटने में फिर के बता काम काम पड़ जाए तो बस बस भी जान दे। हां लगा भाई बस बस जान दे बस जान दे। क्या दो इसको घी देसी घी पिला दो। देसी घी पिला रहे हैं अब इसको। सामने से दूर हो जा तेल के लग जाएगा नहीं सीखते। प्योर देसी घी प्योर देसी घी पीता ब्रांडेड प्योर देसी घी। हाँ बिल्कुल प्योर देसी घी ब्रांडेड है बिल्कुल एकदम प्योर घी। कपड़ा तो बेकार ही खराब खराब। कितना आ गया कितना के आ गया पर ही आएगा पूरा नहीं है कितने बाटे में आ गया तो बहुत नीचे है। और इसकी टंकी पर उस पर प्लेट पर लिख रहा होगा। ओरिजिनल तेल है। थोड़ा घुमा लियो। हाँ इस साइड बस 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 ही वहाँ होगा सारा। बस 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 छोड़ दो भर लो उसमें तेल और पता चल जाएगा। ये देखो जी तेल इतना आया है इसमें। एक ड्राम होने के बाद पूरा ड्राम था अब ये तेल रहा है बस इसका। ये लो दोस्तों तेल डाल दिया है कंप्लीट। अब इसका ढक्कन बंद करेंगे। सतीश से बात करके जा भाई। ना ना भाई तू फिर बात कर ली मेरे से बात करवा के जा अपने से लगा ले। ये देखो जब प्लेट भरवाए जाओ अच्छा प्लेट प्लेट बाद आ ढक्कन बंद कर देगा फिर कर दो नो के है किचन ना आ जाओ गुर। जो तेल हो गया जी पूरा स्काल्टी रोड कनेक्शन सब डूब गया है। ना कोई एक मड़ा से भी सुराख रहेगा ना वही तेल लीकेज हो जाएगा वहीं पे। अब देखिए दोस्तों ट्रांसफार्मर के नट खोल दिए हैं सारे भाई लगे हुए हैं। ये हमारे ठेकेदार जी है हमारे हेड। कितनी मिट्टी समाई लाएंगे। और ये भाई गुड़ से ज्यादा मिट्टी और सब लग। ये हमारे मिस्त्री साहब। हाँ अब बस इसको खोल के इसकी मशीन निकाल लेंगे तब दिखाएंगे आपको दोस्तों क्या होता है इसमें। हाँ इसकी जो भी सर्विस होगी आज